রেলের ধাক্কায় গুরুতর আহত বন্য হাতিটির চিকিৎসা এখনো চলছে তবে পূর্বের তুলনায় তার অবস্থা কিছুটা স্থিতিশীল রয়েছে এবং সিপাহী জলা অভয়ারণ্য এবং আগরতলা থেকে বিশেষ ও অভিজ্ঞ চিকিৎসকদের একটি দল বন আধিকারিকদের সঙ্গে মুঙ্গিয়াকামী জঙ্গলে পৌঁছে সরজমিনে হাতিটির অবস্থা পর্যবেক্ষণ করেন এবং প্রাথমিক চিকিৎসা পরিষেবা প্রদান করেন পশু চিকিৎসকদের তরফ থেকে জানানো হয়েছে আহত হওয়ার তিন দিনের মাথায় হাতিটি একটু একটু করে জল এবং খাবার গ্রহণ করতে শুরু করেছে যদিও হাতিটি শারীরিক অবস্থা এখনো সম্পূর্ণ আশঙ্কা ধাক্কামুক্ত হয়নি তবু আগামী দিনে পরিকল্পনা করে আরও উন্নত চিকিৎসা পরিষেবা দেওয়ার প্রচেষ্টা চলছে প্রশাসনের তরফ থেকে জানানো হয়েছে হাতিটি সুস্থতার জন্য সব ধরনের প্রচেষ্টা অব্যাহত রয়েছে বিশেষ করে বিভিন্ন এনজিও এবং এই ধরনের পরিস্থিতিতে দক্ষতার সাথে কাজ করা সংগঠনের সঙ্গে যোগাযোগ করা হচ্ছে পাশাপাশি হাতিটি শারীরিক অবস্থার দিকে পূর্ণ নজর রাখছেন বিশেষজ্ঞরা আপনার দেখ দেখরা হাতি কাজ एक्सीडेंट हुआ है तो हाथी का तरफ का जैसा लग रहा है पेल्विक गार्डन का इंजरी होने का बहुत चांस ज़्यादा है तो एकॉर्डिंगली हम लोग सिम्टोमेटिक जो ट्रीटमेंट है सूजन का इंजेक्शन दे दिया और साथ में एंटीबायोटिक और गैस का दवा दे दिया जैसा देखता हूँ अभी इम्प्रूवमेंट इसका जो इम्प्रूव कितना होता है सर अभी तो जैसा हिस्ट्री इस हिस्ट्री जो मिला है उसके बाद तो देख रहा है कुछ तो चल रहा है हिस्ट्री मतलब देखा पेन तो थोड़ा रिलीफ हुआ जैसा लग रहा है इम्प्रूव हो रहा है जैसा लग रहा है तो फिर फिर फर्दर स्टडी के लिए उसको एक्सपर्ट के टीम की मैं खारिश करूँगा दिखाने के लिए और भी जैसे तो ज़्यादा कोई एग्जामिनेशन फर्दर फर्दरेशन किया होगा नहीं होगा कोशिश करेंगे फिर की बात कर रहा हूँ वो बोला तो फर्दर के स्टडी के लिए मतलब क्या फ्रैक्चर हुआ कि नहीं हुआ बोला फर्दर एग्जामिनेशन के लिए और थोड़ी बात करूंगा आपका नाम डॉक्टर केशव है डॉक्टर केशव केशव दर्दा सिपाही जला जूस है डॉक्टर वाटसन है प्रोफेसर सर्जरी तो अभी देख रहे हैं कि आज एक अगरतला का वेटरनरी टीम आ, आ, आया था तो उन्होंने भी डायग्नोसिस किया है और कुछ प्रिलिमिनरी जो मेडिसिन है पेन किलर्स वगैरह आज दिया है अभी 40 घंटा हुआ है उसको जैसे कल भी हम आए थे यहाँ पे तो कल उसने कुछ खाया नहीं था हमने उसको पानी भी दिया था कुछ कोला घास खाने के लिए दिया था कल आ, कुछ खाया नहीं था लेकिन आज हमारे सामने हम उसने थोड़ा सा कोला घास भी खाया है तो इम्प्रूवमेंट तो दिख रहा है और अभी जो टीम आया था उन, उनसे भी हम एक प्रिलिमिनरी रिपोर्ट लेंगे कि इसके बाद हम उसको और कैसे उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं या कोई आ, अच्छा ऑर्गेनाइजेशन होगा वो इसका ट्रीटमेंट कर सकता है तो उनसे भी बातचीत करके हम উল্লেখ্য তিন দিন আগে আগরতলা থেকে ধর্মনগরগামী একটি ট্রেনে ধাক্কায় গুরুতরভাবে ভাবে আহত হয়ে হাতিটি চলার ক্ষমতা হারিয়ে ফেলেছিল এরপর থেকে বন বিভাগ এবং চিকিৎসকরা নিরলস প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন হাতিটিকে সুস্থ করে তোলার জন্য আজকের চিকিৎসকদের দলে উপস্থিত ছিলেন চিড়িয়াখানা অভয়ারণ্যের পশু বিশেষজ্ঞ ডক্টর ওয়াটসন সুভ্রদে কেশব দেবনাথ এবং মহকুমা বন আধিকারিক একে কে সব মিলিয়ে প্রশাসনিক ও চিকিৎসা পরিষেবার যৌথ প্রচেষ্টায় আহত হাতিটিকে সুস্থ করে তোলার জন্য যথাসম্ভব ব্যবস্থা নেওয়া হচ্ছে रिपोर्ट रिद्धि नेटवर्क